राजस्थान में कुछ समय बाद बुलेट ट्रेन दौड़ती हुई नजर आएगी। ये ट्रेन दिल्ली से अहमदाबाद के बीच दौड़ेगी। पूरे राजस्थान में साइट का हेलीकॉप्टर से सर्वे भी हो चुका है। इस प्रोजेक्ट को पूरा होने में लगभग 5 साल का समय लगेगा। तो आइए जानते हैं इस बुलेट ट्रेन से राजस्थान को क्या मिलेगा। बुलेट ट्रेन की बदौलत राजस्थान में बड़ी मात्रा में लोगों को रोजगार मिल सकेगा। एक शहर से दूसरे शहर की कनेक्टिविटी बेहतर हो जाएगी और राजस्थान में पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। अब सवाल यह है कि राजस्थान में किन जिलों से होकर बुलेट ट्रेन गुजरेगी। तो जवाब है कि ये ट्रेन राजस्थान में बहरोड, शाहजहाँपुर, जयपुर, अजमेर, विजयनगर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंगरपुर से गुजरेगी, जिसके लिए कुल 9 स्टेशन बनेंगे। इसके लिए सभी स्टेशन शहर से बाहर बनेंगे। इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज के लिए प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले।